नमस्कार। मेरे YouTube पर आने के लिए आप सबका धन्यवाद है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आप तक नई वीडियो पहुंच सके। तो आज का हमारा टॉपिक है सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार और सिर दर्द का घरेलू इलाज, ये चुटकियों में खत्म हो जाए। तो ऐसा रामबाण उपाय मैं बताने जा रही हूँ। इसमें करना क्या है, हमने जो पतंजलि की बाम है वो ले आनी है और हमने सिर के ऊपर लगा लेनी है। तो सिर दर्द आपका मिनटों में गायब हो जाएगा। और आपने लौंग ले लेने हैं, 4 लौंग ले लेने हैं, अजवाइन ले लेनी है आधा चम्मच और पानी के अंदर उबाल लेना। उबाल कर नमक डाल के, शहद डाल के, उसके अंदर दूध नहीं डालना। तो 2-3 बार दिन के अंदर 3-3 घंटे में पी लेना है। तो आपका सिर दर्द, सर्दी, जुकाम, बुखार भी गायब हो जाएगा। धन्यवाद मेरी वीडियो देखने के लिए।